हाय, मैं एसपी। कैसे हैं आप लोग? अगर आपने मेरा पहला वीडियो नहीं देखा तो उसे ज़रूर देखिएगा। उसमें मैंने बताया था कि स्कॉर्पियो एन सेलेक्ट जो है, मैंने ये मॉडल लिया था अप्रैल में, और स्कॉर्पियो एन किसको लेनी चाहिए, तो वो वीडियो ज़रूर देखेगा। तो आज मैं आपको अपना दूसरा वीडियो दिखा रहा हूँ। एक्चुअली गाड़ी लेने के बाद जो मैंने भी सुना था पहले से, जब मैं लेने का विचार कर रहा था, कि महिंद्रा की स्कॉर्पियो से अंदर से कुछ एक नॉइज़ आती है जब गाड़ी चलती है तो, और ये कई लोगों को इसको फेस करना भी पड़ा है। बट ये 2 महीने के अंदर मुझे भी फेस करना पड़ा। तो अब बाय गॉड ग्रेस कहें या कहें कि मेरा लक था कि जो मेरी जो प्रॉब्लम थी, वो जो नॉइज़ आ रहा था, वो बहुत माइनर प्रॉब्लम थी। जब मैं सर्विस सेंटर गया तो उन्होंने उसको चेक किया, तो पता चला कि वो जो साउंड आ रहा था, जो नॉइज़ आ रही थी, वो गियर बॉक्स से आ रही थी एक्चुअली। और ये गियर बॉक्स, फिर उन्होंने जब इसको खोला, मैंने जब उस नई अपनी गाड़ी में गियर बॉक्स को जब उन्होंने पूरा खोल दिया, तो मेरा दिल एक बार तो बैठ ही गया था कि 2 महीने के अंदर मेरी गाड़ी का ये क्या हाल हो गया। बट भगवान की दुआ से अभी वो गाड़ी वापस ठीक हो गई है, उसमें कोई साउंड नहीं आ रहा है। और उसके जो उन्होंने काम किया था, उसका एक वीडियो मैंने डाला है, जिसको देखने के बाद कोई भी घबरा जाता है कि गाड़ी का ऑपरेशन हो रहा, नई गाड़ी है। वो बात अलग है कि करोल बाग में लोग अपनी पूरी गाड़ी का ऑपरेशन कराते रहते हैं, बट मेरे लिए वो पहला एक्सपीरियंस था। तो 2 महीने के अंदर बट महिंद्रा का ऐसा प्रॉब्लम आना थोड़ा सा कंसर्न करता है। महिंद्रा को उस पर थोड़ा सा काम करना चाहिए कि इस तरह से जो भी वॉइस और साउंड की जो बहुत प्रॉब्लम आती है, महिंद्रा शोरूम में जाओ तो लोग इसी प्रॉब्लम को लेकर आते हैं, तो उस पर थोड़ा सा उनको देखना चाहिए। अदरवाइज सर्विस पॉइंट ऑफ व्यू से मैं देखूँ तो मैं साहिबाबाद महिंद्रा के शोरूम में गया था, और वो सर्विस का एक्सपीरियंस बहुत अच्छा रहा। वहाँ बहुत अच्छे तरीके से ट्रीट किया गया, और मेरी जो भी इशू था उसको रिजॉल्व कर दिया गया। तो अगर आपको ये मेरा वीडियो अच्छा लगा तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इसको लाइक कीजिए, क्योंकि आने वाले वक्त में मैं इसके और वीडियोस ला रहा हूँ, क्योंकि ये मेरा एक जेन्युइन जो रिव्यू है मैं आपको दे रहा हूँ। क्योंकि ये कोई, मैं यूट्यूबर तो हूँ नहीं, तो अपना जो भी मेरा एक्सपीरियंस होता जाएगा आपसे शेयर करता जाऊँगा। तब तक के लिए बाय एंड गुड नाइट।